अस्सलाम वालेकुम गाइस, मैं सोनू कैमरानी एंड टुडे आई एम बैक विद माय न्यू व्लॉग। सो गाइस, आज का व्लॉग हमारा बहुत ही इंजॉयमेंट वाला होने वाला है। पता नहीं कैसा होने वाला है, कुछ पता ही नहीं हमें, क्योंकि अभी अभी सुमामा की कॉल आई है, उसने मुझे उठाया। अब कहाँ जा रहे हैं कहाँ नहीं जा रहे हैं मुझे नहीं पता, लेकिन वो बोला मैं आ रहा हूँ, उठ के रेडी हो जाए जल्दी से। लेकिन मैं रेडी भी नहीं हुआ और वो बाहर खड़ा हुआ है। सो जाना होगा अभी हमें। Too hard, but we were traveling mountains. रश हो रहा है। A few moments later. Just to find the loudest tears. We set down by the fire, knowing we couldn't higher, but we didn't know that yet. So if you want something to hold on to, gotta find it first. But here I am, 'cause I've been laying under palm trees, waiting for the summer, knowing there's nowhere to go. 'Cause I am happy on this island, wanna be my farmland. डाटा यूट्यूब पे लगाऊंगा तुझे, सही है? मुंडी तो दिखा दे। One minute, 37 seconds later. Want to leave, I'm in a tropic club. भाई ये बंदा मेरे को सुमामा सुबह सुबह उठा के लाया है। पहले मार्केट लेके गया, उसके बाद यहाँ लिया है। अब हालत तो मेरी बुरी हो रही है, देख लो, लेकिन फिर भी हम व्लॉग बना रहे हैं। सुबह सुबह उठा के लाया, खुद बैठा हुआ सुकून से नहीं बैठा हुआ। मेरा काम ही खड़े रहने का, मुझे इस टाइम पे तो सुकून मिलता बैठने का। अच्छा बैठा हूँ। क्या काम है आपका? काम तो बता दो। पता है सबको वैसे ही। ये मेरी औलाद आ गई है। हाँ मेरी औलाद। उठ गए आप? जी भाई उठे नहीं गया, यूनिवर्सिटी से आया हूँ यार। अभी कहाँ यार, असल में थोड़ा इधर चौक पे मसला हो गया था। क्या हो गया था? लड़ाई हो गई थी पॉइंट के अंदर। किसकी? हाँ एक लड़का गले पे मारा है तेरे किसी ना? लड़के आए या लड़के आए? लड़ते क्यों हो बेटा? लड़ाई का दौड़ थोड़ी ही है, इसको खरीद सकते खरीद लो। अच्छा हमको सिखा रिया है। पैसा हुआ दौर नहीं है ना, पैसा तो उसके पास था, फिर भी कुछ खा के गया ना। देखो तेरी दादागिरी निकाल दूंगा मैं। बाइक भी वॉश हो गई है हमारी, और अभी हम ये आ गए सदान साहब। कहाँ से आए? यूनिवर्सिटी से। हॉस्टल करीब ही है, आप पैदल पैदल आए हो ना? जी मेरा सामने हॉस्टल की दीवार ये यहीं पे हॉस्टल है दादा। क्या रहेगी अब? सफाई सूखे कपड़े की। गीला कपड़ा लगा दिया तुमने है? वीडियो बना लूं? लगा दूं? वापस बोलियो, क्या बोल रहा था? आईफोन नहीं, एंड्रॉइड। ओ डाडा क्या बोल रहा था? सारे तेरे बेटा। ऐसा क्यों है? मैं इसको बोला ये मेरा बेटा है, बोला सारे तेरे बेटे हैं। क्या यार नींद आ गई। नहीं हो गई है अब ये। हाँ ये अब नहीं हो चुकी है। अच्छा हो गई? नहीं हो गई। नहीं यार मिस्त्री के पास। हाँ मिस्त्री के पास। गाइस अभी हम मिस्त्री के पास नहीं, मैकेनिक के पास जा रहे हैं, और देखते हैं फिर आगे। Memories die out too hard, but we were traveling mountains. भाई क्या कर रहे हो? भाई क्या कर रहा है?
डाल दूंगा यूट्यूब पे हैं। भाई किसी को बाइक बनवानी हो खोकर मेले में, ये फैजान भाई ये सबसे अच्छी बाइक बनाते हैं। फैजान भाई दुकान का नाम क्या है? नोमान ऑटोस। सही है, डन। प्रमोशन कर दिया, लाओ पैसे दो। Just to find the loudest tears. We set down by the fire, knowing we could aim higher, but we didn't know that yet. So if you want something to hold on to, gotta find it first. But here I am. सो गाइस फाइनली हम घर आ गए हैं और हमें यहाँ व्लॉग का एंड करना है। तो गाइस मिलते हैं अगले व्लॉग में। उम्मीद है आपको अच्छा लगा होगा और मज़ा आया होगा। सो नेक्स्ट व्लॉग में मिलते हैं। अल्लाह हाफिज़।